नमस्कार दोस्तों, फिर से एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ आज जिस मेडिसिन की हम लोग चर्चा करने वाले हैं, बहुत ही छोटी सी, मुश्किल से 10 लाइन की मेडिसिन होगी, पर प्रैक्टिस में इसका जो यूज है बहुत ही लाजवाब रिजल्ट निकल के आता है। 3-4 एस्पेक्ट है, उसी की चर्चा करेंगे। तो दोस्तों आज हम लोग चर्चा करने वाले हैं कोकस कैक्टी नाम की मेडिसिन की। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं डॉक्टर दिग्विजय चौहान आप सभी का स्वागत करता हूं अपने इस चैनल में। दोस्तों इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। अगर आप चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले जल्दी से, जिससे कि जब भी नया वीडियो आए आपको नोटिफिकेशन मैसेज मिल जाए। तो दोस्तों कोकस कैक्टी मुख्यतः हमारे श्वसन तंत्र पर और फीमेल जननांगों पर और यूरिनरी सिस्टम, पेशाब के तंत्र पर इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट निकल के आता है। छोटी सी मेडिसिन है, कुछ सिम्टम्स के आधार पर हम इसे देंगे और बहुत ही अच्छा रिजल्ट निकल के आने लगेगा। तो सबसे पहला सिम्टम मैं दोस्तों आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपकी पेशाब की थैली में पथरी अटकी हुई है और उसकी वजह से बहुत ज्यादा दर्द हो रहा है, तो कोकस कैक्टी 30 पावर में सुबह दोपहर शाम कंटिन्यू कुछ दिन आप मेन मेडिकेशन पथरी को निकालने के लिए जो भी ले रहे हो, पर कोकस कैक्टी 30 पावर में जरूर ले सुबह दोपहर शाम, जिससे आपको दर्द का जो अटैक आता है वो ना हो। और कुछ लोगों को माइल्ड पेन इस एरिया में हल्का हल्का बना रहता है, पेशाब की थैली, यूरिनरी ब्लैडर से लेकर किडनी तक जो एक यूरेटर होता है वहां पेन होता ही रहता है, तो इसको भी ये बहुत कम कर देगा। साथ ही साथ ये आपका जो रीनल स्टोन है वहां से होने वाले पेन को भी कम करता है। पर ब्लैडर में अगर आपके पेशाब की थैली में पथरी है और उसकी वजह से पेन हो रहा है, तो इसका रिजल्ट बहुत ही अच्छा निकल के आता है। नेक्स्ट आते हैं दोस्तों फीमेल्स के सिस्टम पे। फीमेल में जब मेंसेस आता है, बहुत सारी महिलाएं ऐसी मिल जाएंगी जो बोलेंगी डॉक्टर साहब मुझे ब्लीडिंग जो होती है एमसी के समय पे बहुत ही ज्यादा होती है, साथ ही साथ थक्के जो होते हैं, ब्लड के क्लॉट्स निकलते हैं बड़े बड़े। तो यहाँ एक बहुत ही पिक्यूलियर सिम्टम निकल के आता है दोस्तों कि पेशाब करते समय अगर आपको क्लॉट्स दिख जा रहे हैं, पेशाब आप करने जा रहे हैं और साथ ही साथ पीरियड्स का जो ब्लड है उसमें थक्के आपको नजर आ रहे हैं, तो बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। 200 पावर में सुबह शाम 1 हफ्ते तक यूज करें। आप देखेंगे जो रेकरेंसी अगली बार से जो ब्लड आएगा, अगले पीरियड से जो ब्लड आएगा वो फ्रेश ब्लड आएगा, जो कि नेचुरल होता है। क्लॉटेड ब्लड भी आता है पर इतना ज्यादा क्लॉट नहीं आता है कि दोस्तों पेशाब करने अगर फीमेल जाए तो बड़े बड़े क्लॉट्स ब्लड के साथ निकल के आने लगे। तो क्लॉटेड ब्लड वाइल पासिंग यूरिन, पीरियड के समय पर अगर महिलाएं वॉशरूम जा रही हैं, टॉयलेट जा रही हैं और साथ ही साथ क्लॉटेड ब्लड निकल रहा है, तो यहाँ पर भी ये बहुत अच्छा रिजल्ट आपको दे देगी। नेक्स्ट आते हैं जो मेन है इसका दोस्तों श्वसन तंत्र पर, रेस्पिरेटरी सिस्टम पे इसकी नॉर्मल खांसी से लेकर ब्रोंकाइटिस तक या वूफिंग कफ तक भी हम लोग इसको दे सकते हैं। वूफिंग कफ दोस्तों कुकुर खांसी हम लोग बोलते हैं। पेशेंट खांसते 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 उल्टी तक कर देता है, तो खांसते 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 अगर पेशेंट उल्टी कर दे रहा है और साथ ही साथ आंव सफेद म्यूकस सा भी निकल रहा है, तो ये मेडिसिन बहुत अच्छा आपको रिजल्ट दे देगी। सुबह शाम 30 पावर में ले, 2 या 3 ही दिन तक इसका सेवन करें। आप देखिए आपको तत्काल आराम भी मिलेगा और रेकरेंसी जो है प्रॉब्लम की आपकी वो भी कम हो जाएगी। तो कुकुर खांसी या वूफिंग कफ के केस में या सिंपल कफ, जहां पर पेशेंट की कफ का कैरेक्टर 2 या 3 बाउट्स में आता है, अर्थात पेशेंट बैठा है और अचानक से उसे इस तरह की खांसी आती है 2 या 3 बाउट्स में, तो कोकस कैक्टी वहां पर बहुत अच्छा रिजल्ट आपको देगी। एक्यूट प्रॉब्लम है, अगर ताजा ताजा आपको खांसी आ रही है तो सुबह दोपहर शाम आप इसका सेवन करें। ऐसे पेशेंट जिनको गले से एकदम ढाई ढाई करके खांसी आ रही है, जिसको हम लोग वूफिंग कफ बोल रहे हैं, और खांसते खांसते पेशेंट उल्टी तक कर दे रहा है, तो वहां पर इसका रिजल्ट बहुत अच्छा है। यहाँ पर फ्रिक्वेंसी जो है दवा की सिर्फ सुबह और शाम हम देंगे, 3 बार नहीं लेंगे। एक्यूट केस में 3 से 4 बार तक भी ली जा सकती है, बट अगर प्रॉब्लम पुरानी है तो सिर्फ 2 बार सुबह और शाम लेंगे। कुछ दिन तक रिपीट करेंगे, आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट निकल के आ जाएगा। बच्चों में बहुत ही आपको विशेष पॉइंट मिल जाता है कि बच्चों के सीने में जकड़न हो जाती है, बच्चा खांसते खांसते उल्टी कर देता है, वहां पर भी कोकस कैक्टी आपको अच्छा रिजल्ट दे देगी। सुबह दोपहर शाम 200 पावर में देंगे। बच्चों के केस में यूजुअली पोटेंसी हम लोग हाई रखते हैं, तो 1 से 2 दिन आप सुबह दोपहर शाम कोकस कैक्टी देकर देखें। बच्चे की खांसी तो कमी होगी, जो म्यूकस है वो भी आसानी से निकलेगा और उल्टी वाली जो समस्या है, खांसते खांसते पेशेंट उल्टी कर दे रहा है, वो भी कंट्रोल हो जाएगी। नेक्स्ट आते हैं दोस्तों, नेक्स्ट या लास्ट कह सकते हैं, सिम्टम्स कई हैं पर ये मेरे विशेष सिम्टम्स है जो मैंने स्पेसिफिक यूज करके देखे हैं। नेक्स्ट और लास्ट सिम्टम है दोस्तों आई के केस में पेशेंट को ऐसी सेंसेशन रहेगी कि उसकी आईलिड में कुछ है। अगर इस तरह की सेंसेशन मिल जाती कि फॉरेन बॉडी आंख में कुछ है, वास्तव में है, तो भी ये रिलीफ देगा। और अगर आपको पहले थी और किसी तरह से आपने उसे निकलवा दिया है, फॉर एन एग्जांपल कैटरेक्ट का ऑपरेशन हो गया या लेजर थेरेपी से आप अगर आंख का नंबर कम कराने के लिए ऑपरेशन करवाते हैं, तो बाद में आपको ऐसे पेशेंट जरूर मिल सकते हैं कि डॉक्टर साहब मैंने जब ऑपरेशन कराया तो उसके बाद से मुझे आंख में गड़न टाइप की रहती है, ऐसा लगता है कि कुछ है।
कोकस कैक्टी 200 पावर में सुबह सुबह लगातार आप एक हफ्ते तक ले, सिर्फ सुबह सुबह एक डोज, रेगुलर 7 डेज तक। ये जो सेंसेशन है कि फॉरेन बॉडी लॉज रह गई है या थी, उन दोनों की सेंसेशन अगर है तो भी काम करेगी, या अगर थी पहले कुछ था और निकल गया है और अभी भी वो सेंसेशन पर बनी हुई है, तो उस केस में भी कोकस कैक्टी आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट दे देगी। तो दोस्तों, ये छोटी सी मेडिसिन, चाहे वो यूरिनरी सिस्टम पे हो, पथरी का दर्द कम करने में, या फीमेल्स में क्लॉटेड ब्लड को कम करने में, या सीने की समस्या, नॉर्मल खांसी से लेकर वूफिंग कफ जिसे हम लोग कुकुर खांसी बोल रहे हैं, और फॉरेन बॉडी में आई में अगर कुछ लॉज हो गया, कुछ चला गया है या नहीं है पर सेंसेशन बनी हुई है कि कुछ है मेरी आंख में, इन सारे एंगल्स पे इसका बहुत ही विशेष रिजल्ट है। एक बार ट्राई कर जरूर देखें। वीडियो से संबंधित कोई भी प्रश्न है तो नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले दोस्तों। वीडियो देख तो बहुत सारे लोग रहे हैं पर सब्सक्रिप्शन नहीं बढ़ रहे हैं। आपके सब्सक्रिप्शन से हम लोग को पावर मिलती है, आगे और वीडियो बनाने की इच्छा शक्ति बनी रहती। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो प्लीज इसे लाइक और शेयर जरूर करें। चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें, जिससे कि जब भी नया वीडियो आए आपको नोटिफिकेशन मैसेज मिल जाए। धन्यवाद दोस्तों।